हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको बताने वाला हूँ जैसे स्क्रीन रिकॉर्डर में आवाज़ नहीं आती है, खाली स्क्रीन रिकॉर्ड होती है। तो अभी हम स्क्रीन रिकॉर्डर को आप जो आइकन होता है उसे थोड़ी देर तक होल्ड करेंगे तो आपका ये आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा स्क्रीन रिकॉर्डर के यहाँ पे बगल में, तो यहाँ पे आप क्लिक करना है। उसके बाद में जो साउंड सोर्स है उसे आप यहाँ पे अभी मैं चेंज नहीं कर सकता, पर जब उसे क्लिक करोगे तब माइक और म्यूट और फिर ऑटो का ऑप्शन आता है, तो आप इसे माइक पे कर दीजिए तो आपका चालू हो जाएगी और आपका साउंड आना शुरू हो जाएगा।